अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल माई सोल्यूशन फॉर यू। तो आज एक रिसीवर मेरे पास आया है जिसमें फ़ॉल्ट है कि इसमें आवाज़ नहीं आ रही। तो बोर्ड कौन सा है? वो GX405 जो आजकल नए आते हैं वो वाला नहीं है। इसमें मसलन कि जो पहले LE3510 आते थे F1 F2 वाले, तो वो वाले बोर्ड हैं। तो इसमें क्या मसला आता है कि ये वाला जो कैपेसिटर है, जो SMD एक कैपेसिटर लगा हुआ है, इसकी वजह से मैं जूम करके भी आपको दिखा देता हूँ। ये C76 जो मसलन कि जिस पे नंबर लिखा हुआ है, ये वाला जो कैपेसिटर होता है ये ख़राब हो जाता है या यहाँ पे आउट इसकी आवाज़ मसलन कि नहीं आती। इसमें काफ़ी सारे रीज़न होते हैं। और इसके आगे जो रिज़ांस जो अभी मैंने दिखाई है, ये रिज़ांस मसलन कि यहाँ से दरमियान जो कनेक्शन होता है इसका, जो अभी आप देख रहे हैं, इसकी कोई आवाज़ नहीं आ रही। तो सबसे पहले आपको क्या चाहिए होगा कि इस तरह का आपको एक कैपेसिटर चाहिए होगा। तो कैपेसिटर आपको कौन से वॉल्यूम का चाहिए ये भी मैं आपको अभी दिखा देता हूँ, थोड़ा सा जूम करके फोकस सेट करके। ये वाला आपको कैपेसिटर चाहिए। तो ये कैपेसिटर 10 UF और 50 वोल्ट का है। तो इसमें मैं अभी मसलन कि आपको यहाँ पे साथ में बता ही भी देता हूँ, ये 10 UF और 50 वोल्ट, ये वाला आप कैपेसिटर ले लें। तो आपने ये यूज़ कैसे करना है, तो आपको ये भी मैं बता देता हूँ कि जो आपका यानी कि जो कैपेसिटर है C76, जहाँ पे ये आपका कैपेसिटर ख़राब है, तो SMD कैपेसिटर जो ब्राउन कलर का होता है, जो मैंने पहले भी अभी बताया है कि ये वाला ख़राब हो जाता है। और इसके साथ आगे एक रिजल्ट होती है जो मसलन कि आउटपुट दोनों कोई आवाज़ यानी कि इसमें आ जाती है। तो यहाँ पे आपने लगाना है। जैसे अभी मैं लगाऊंगा तो यहाँ पे आवाज़ आ जाएगी। तो अभी यहाँ पे मैं देख लेता हूँ कि इस तरह आपने लगाना है। तो अभी सिंपली मैंने इसको यहाँ पे रख दिया है। तो आपने भी जस्ट इसी तरह ये एक कैपेसिटर के साथ और दूसरा वो R5 यानी रेजोनेंस नंबर 51 जो है आगे वाली, इसके साथ इसी तरह आपने इसको ज्वाइन करना है। तो अभी मैं इसको ज्वाइन कर लेता हूँ अपने काविये के साथ। मसलन आपको भी एक काविया चाहिए होगा। तो अभी मैं दोबारा इसी तरह मैं आपको ये पिक्चर में जैसा आपके देख रहे हैं, तो अभी मैंने इसको ज्वाइंट कर लिया है। तो अभी मैं आपको दोबारा इसमें दिखाता चलूँ कि इस तरह से कुछ आपने भी इसको लगाना कैपेसिटर को। जो इसका प्लस वाला पॉइंट है वो आपने कैपेसिटर की जगह लगा देना, और इसका जो नेगेटिव है वो आपने रेजोनेंस यानी 5.1 वाली जगह पे लगा देना, सही तरीके से लगा देना। और साथ में चेक भी कर लेना कि हमारा ये कैपेसिटर सही लग गया है। तो इससे आपकी जो आवाज़ होगी बिल्कुल ही अच्छी आवाज़, साफ़ आवाज़ और क्लियर आवाज़ आएगी। तो इस तरह आप यानी कि जो भी आपका पास इस तरह का रिसीवर आता है LE3510 F1 F2, तो इस तरह जो मैंने अभी ज्वाइंट किया है, एक मसलन कि इसकी लेग है कैपेसिटर पे और दूसरी लेग है इसकी रिजोनेंस पे। तो रिजोनेंस के साथ मैंने इसको ज्वाइंट किया। अभी देखें मैं इसमें लगा के आप दिखा देता हूँ कि ये आवाज़ हमारी आ रही है। जैसे में उतारी है तो फिर आवाज़ चली गई है। तो नीचे वाली दोनों पे जैसे ही आप चेक कर सकते हैं, आवाज़ बिल्कुल क्लियर आ जाएगी। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई तो प्लीज़ इसको लाइक कर दें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको जल्द से जल्द मिल जाए। अल्लाह हाफ़िज़।